यो गाइस व्हाट्सअप, कैसे आप सब लोग। तो वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज हम लोग किसी के ऊपर बात नहीं करने वाले हैं, ना किसी को जाएंगे, ना कोई लीक्स एंड अपडेट्स लाएंगे, बल्कि आज हम लोग एक गेस द एम्बेसडर इवेंट के बारे में बात करेंगे, जिसमें बहुत लोगों को ये परेशानी हो रही है कि भाई हम जिक्सो कैसे कलेक्ट करें। तो गाइज आज मैं बताऊंगा तो जिक्सो कैसे कलेक्ट करते हैं। तो गाइज चलो वीडियो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि गाइज जितने लोग भी मेरे चैनल पर नए आए प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो यार, क्या जाएगा माता घंटा कुछ नहीं जाएगा। सब्सक्राइब कर लो, जब मैं वीडियो डालूंगा बस वो नोटिफिकेशन जाएगा, तो कुछ आने वाला तो है नहीं तुम लोगों का। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है यार। हाँ यार चलो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो और भैया देख लो, मैं आप लोग दिखाता हूँ किस द एम्बेसडर कहाँ गए। ये 2 to 6 December collect jigsaw and guess who is to win. Result will be revealed on December 7. चलो गोटू में जाते हैं। अब देखते हैं। ओहो, गेस द एम्बेसडर एंड विन एक्सक्लूसिव रिजॉर्ट्स। द आंसर विल बी रिवील्ड ऑन 7/12। नीचे आते हैं तो देखते हैं यहाँ पर। अच्छा यहाँ पर है फाइंडिंग द मिसिंग जिक्सो टू अनलॉक दी आंसर। देखो गाइस मैं 3 कलेक्ट कर चुका हूँ, तो मैं बताता हूँ आप लोग कैसे करना है। फर्स्ट आप लोग अपने दोस्त को कॉल करो, कोई भी दोस्त है अपना दूसरा तीसरा आईडी में ओपन करो और दोस्त को कॉल करके बोलो कि इवेंट में आने के लिए, उसके बाद बोलो गिफ्ट जिक्सो कोड में आने के लिए। उसके बाद जैसे ही आप गिफ्ट जिक्सो कोड में आओगे तो यहाँ पर 3 पिक्चर्स आएंगे, मतलब एक ही पिक्चर आएगा, मेरे में 3 शो कर रहा है। तो पहले देखना उसके फ्री फायर अकाउंट में, आपके फ्री फायर अकाउंट में पिक्चर्स मैच कर रहे हैं या नहीं। अगर मैच कर रहा होगा तो उसका जो कोड है, तुम्हारा जो कोड है वो काम नहीं करेगा, वो काम ही नहीं करेगा क्योंकि पिक्चर तो सेम हो जा रहा है ना, इसलिए। लेकिन अगर उसका पास अलग पिक्चर है, मान लो तुम्हारे पास ये हैंड वाला बंडल है, ये हैंड वाला है, और उसके तुम्हारे दोस्त के पास ये वाला बंडल है, ये गन वाला, तो भी काम करेगा। अरे हो सकता है अगर तुम्हारे पास भी यही है, तुम्हारे दोस्त के पास भी यही है, तो फिर काम नहीं करेगा। उसके बाद मान लो अगर ऐसा ये और ये मैच कर रहा है, तुम्हारे दोस्त के पास ये वाला है, तुम्हारे पास ये वाला है, तो तुम उससे कोड मांगो ये वाला, और तुम कंफर्म में जाके बोलो उसको कॉपी करके तुम्हें सेंड करने या बताने के लिए। उसके बाद जैसे ही होगा उसके बाद तुम उसके बाद तुम उससे कोड ले लेना है तुमको। उसके बाद यहाँ पर आके इनपुट करना है, यहाँ पर इस तरह से देखो, इस तरह से आके पेस्ट करना है। देखो पेस्ट कर लिए, अब यहाँ पर आके आपको यहाँ पर कंफर्म करना है। तो मैंने पहले से यहाँ ऑन कर लिया हुआ जिक्सो, इसलिए मेरे को शो नहीं कर रहा है। मैंने अपने सारे दोस्तों से मांगा, मेरा पिक्चर सब सेम आ रहा है, इसलिए मैं नहीं कर पा रहा हूँ। तो गाइस यही था ये वीडियो, यहीं पर मैं वीडियो को एंड करता हूँ क्योंकि यहीं पर आपको करना है। तो यहाँ पर देखो मैं आगे बता देता हूँ और क्या करना है, एंड नहीं करेंगे, थोड़ा सा और बता देता हूँ। जैसे आप पूरा जिक्सो कलेक्ट कर लेगा, पाँचों कलेक्ट कर लोगे, तो आपको यहाँ पर कुछ आंसर मिलेगा, उसी को आपको कलेक्ट करना है। तो गाइस यही था वीडियो, होप करता हूँ ठीक होगा आपका, मतलब। तो गाइस यही था वीडियो, आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा गाइस, होप करता हूँ। तो आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड करता हूँ। तो गाइस चलो बाय बाय, एंड अपना ख्याल रखना, और वीडियो में आए हो तो ज़रूर लाइक करना और सब्सक्राइब भी जरूर करना। देखो मैं अभी डायमंड 2 में हूँ, हीरोइक चला जाऊँगा 2 दिन में, जो क्लास में हीरोइक में हूँ, इसमें डायमंड 2 में हूँ। तो चलो बाय बाय, चलो गाइस नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।